अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ साद और आप देख रहे हैं बाक एयरगन्स। आज की हमारी कंपैरिजन वीडियो है। ये दो मॉडल्स की टी-रेक्स राइफल है और एक हमारे पास जो मॉडल है ये PR900 जनरेशन 3 है। दोनों मॉडल्स राइफल शेप में आते हैं। दोनों स्नोपीक कंपनी का आपको देखने को मिलता है। स्नोपीक डिफरेंसेस इनमें क्या है, कौन सा बेहतर है, कौन सा नहीं बेहतर है, प्राइस के हवाले से कौन सा सस्ता है, कौन सा महंगा है, आपको कौन सा ज़्यादा हंटिंग रेंज प्रोवाइड करता है, FPS की वजह से, सारी चीज़ें आज इस वीडियो में हम देखेंगे। सबसे पहले हम चलते हैं इस वीडियो में, देखते हैं इन दोनों एयर गन्स की लुक, कलर्स ये क्या हैं, कैसे हैं। ये हमारे पास आ जाती है सबसे पहले नंबर पे जेन 3 का क्लोजअप दिखाएं करीब से। जेन 3 में दो वेरिएंट्स आते हैं। एक हमारे पास वुड वेरिएंट आता है, लकड़ी के बट में आती है। एक हमारे पास आती है सिंथेटिक स्टॉक में। ठीक है, अब हम दूसरी साइड से आपको दिखाते हैं ये। ठीक है, और हम एयर गन्स को बॉक्स के ऊपर रखते हैं और इनका डिटेल्ड कंपैरिजन रिव्यू करते हैं। नेक्स्ट एयर गन की तरफ चलते हैं हम। नेक्स्ट जो हमारे इसके साथ जिसके साथ हम कंपेयर कर रहे हैं ये है हमारी टी-रेक्स राइफल। टी-रेक्स राइफल ये दिखाएं हमारी ऑडियंस को। दूसरी साइड से अब आपको दिखाते हैं। अच्छा, अब हम दोनों को इस तरह से रखते हैं एक साइड पे। ठीक है, अब हम इनके रिव्यू की तरफ चलते हैं। अगर वेट वाइज बात करें, सबसे पहले ये इसकी लुक एंड फील की बात करें तो ये एयरगन जो है काफ़ी हैंडी है। मतलब हाथ में ऐसा लगता है कि आराम से आ गई है और बिल्कुल आपने इसे मजबूती से पकड़ा हुआ है। मतलब भारी नहीं है, वज़न में कम है, एम करना आसान है और लाइट वेट है। मतलब एक हाथ से भी आप पकड़ सकते हैं इसे। ठीक है, ये इस तरह थोड़ा बहुत ऑब्वियसली शेक करता है। एक हाथ से कभी भी वो परफेक्ट आप स्टेबिलिटी आप हासिल नहीं कर सकते, लेकिन एक स्टिल आप कर सकते हैं, होल्ड कर सकते हैं इसे। ठीक है, अगर हम इसके बरक्स टी-रेक्स की बात करें तो आपको ये वज़न में थोड़ी मिलती है। अब देखें कि पूरी कोशिश है इसको एक जगह होल्ड करने की, लेकिन आपको नीचे की तरफ जाती है। होल्ड करें लेकिन ये देखें शेक इसमें कितना ज़्यादा, क्योंकि वेट में फ़र्क है। ठीक है, इसकी जो लुक एंड फील है वो ज़रा हैवी है। ठीक है, थोड़ा ऐसे लगता है कि जैसे बड़ी एयरगन है, ज़्यादा पावरफुल फील है इसकी। ठीक है, बाकी एयरगन ये भी अच्छी है, बैलेंस अच्छा है। ऐसा नहीं है इसका झुकाव ज़्यादा आगे की तरफ है। ठीक है, ये कुछ ऐसा है, लेकिन थोड़ा सा अब दो हाथों से पकड़ना है तो इस हाथ में भी हल्का सा वेट आ रहा है, फील हो रहा है। ठीक है, इसके बरक्स वो है तो वो ज़रा ज़्यादा लाइट वेट है। ठीक है, एग्जैक्ट वेट अगर आपको पता है तो बॉक्स के पीछे भी मेंशन होता है, ये आपको हम दिखाते हैं। ये आप देखें कि इसका जो एग्जैक्ट वेट है दैट इज़ 3.15 kg। ठीक है, ये लास्ट पे ये वेट पे जूम करके करीब से दिखाएं। ये सारे स्पेक्स हैं लेकिन ये 3.15 kg ये लिखा है लास्ट पे। ठीक है, और अगर हम वेट, ये आपको एक हमने पहले बताया कि किस तरह फील आ रही है, एज ए यूज़र क्या फील आ रही है, ये यूज़र रिव्यूज़ होंगे। ठीक है, मतलब आपको, और यहाँ पे अगर इसका देखें तो 2.5 kg है। ठीक है, अब कहने को ये डिफरेंस जो है वो 750 ग्राम का है। ठीक है, 3 पाव का डिफरेंस है, लेकिन थोड़ा बहुत फील ऑब्वियसली होता है। लेकिन ज़ाहिर है इसका सिलेंडर बड़ा है, थोड़ी पावर खैर मोर और लेस सेम है, सिलेंडर इसका बड़ा है। ठीक है, अब बात है कि हम करते हैं कि क्या डिफरेंसेस हैं इनमें, या कौन एक ही जैसे हैं या नहीं है। अच्छा, दोनों की कैलिबर की बात करें तो दोनों का कैलिबर 0.22 है। ठीक है, ये आप देखें 0.22 कैलिबर। ठीक है, इसकी बात करें अगेन
0.22 कैलिबर में है ये भी, ठीक है, ये लिखा हुआ है 0.22 कैल, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें रेल की, तो इसके ऊपर 22 mm की पिकेटनी रेल आपको देखने को मिलती है, और ओपन साइड्स आपको देखने को मिलती है, ग्रीन रेयर साइड विद ग्रीन फ्रंट साइड, ठीक है। ये ग्रीन रेयर साइड और ग्रीन ही फ्रंट साइड के साथ आपको देखने को मिलती है, ठीक है। लीवर की बात करें तो ये भी साइड लीवर में आपको देखने, साइड लीवर नहीं सॉरी, इसका बोल्ट एक्शन में देखने को आपको मिलती है, ठीक है। तो लोड करने के लिए इसे पावर नॉमिनल से ही चाहिए, इतनी ज़्यादा नहीं चाहिए, ठीक है। और ये इसका साउंड है। सप्रेसर इसका आपको बिल्ट इन टाइप प्लास्टिक का मिलता है, ठीक है। और इसके बाद इसके आपको नीचे भी एक रेल देखने को मिलती है, और इसके लिए बाईपोर्ट के लिए, ठीक है। उसके बाद कमिंग फॉरवर्ड टू इसकी जो लेंथ है, अगर हम वो कंपेयर करेंगे दोनों का, मैं यहाँ से साथ रखा, तो मोर और लेस सेम ही है, मतलब ज़ीरो डिफरेंस आई वुड से। कि इसमें डिफरेंस जो है, यहाँ से अगर आप दिखाएं, यहाँ से तो बराबर है, अब वहाँ से अगर आप दिखाएं तो कितना सा डिफरेंस है, कैमरा बिल्कुल ऊपर से दिखाएं, 1 इंच प्रॉबेबली 1 इंच का फ़र्क होगा शायद, ठीक है। बट अगर आप इसका यहाँ से बराबर है, ठीक है। अगर हम सप्रेसर रिमूव करें इसका, क्योंकि इसका रिमूवल सप्रेसर है जेन 3 का, तो इसकी लेंथ में फ़र्क आ जाएगा, ये इससे काफ़ी कम हो जाएगी। अच्छा, ये इसकी हम आउटर बॉडी लुक की हमने बात की है, ठीक है। इसकी बॉडी लुक की अगर आपको बात करते चलें तो, या हम एक वो में इसको कंप्लीट कर लेते हैं सारा। इसके अगर FPS की बात करें तो 900 FPS ही आपको देती है, ठीक है। और ये टीरेक्स जो है ये बुलपॉप शेप में भी आती है और राइफल शेप में भी आती है, ठीक है। 900 FPS देती है। हंटिंग रेंज अगर बात करें तो आपको जो हंटिंग रेंज प्रोवाइड करती है वो 100 मीटर्स है, 100 मीटर 300 फुट पर एक्यूरेट हंटिंग रेंज प्रोवाइड करती है। इसका सिलेंडर साइज 230 cc है, ठीक है, जो कि बॉक्स के पीछे भी मेंशन है, ठीक है। सॉरी 950 इसका FPS है, 900 नहीं 950, ठीक है। तो 110 मीटर्स आपको एक्यूरेट हंटिंग रेंज प्रोवाइड करती है, ठीक है। लेकिन 100 मीटर्स इसका बहुत अच्छा और बहुत परफेक्ट रिजल्ट आपको मिलेगा। 230 cc का सिलेंडर है। सिलेंडर इसका अच्छा साइज़ है, मतलब बड़ी कैटेगरी का सिलेंडर है, छोटी एयर गन वाला नहीं है। बॉक्स के अंदर आपको एक शॉपर देखने को मिलता है जिसके अंदर अलकी सेट है, एंड इसके अलावा ओरिंग्स हैं, और मैगज़ीन इसके साथ आपको एक ही देखने को मिलती है। ये अगर हम आपको दिखाते चलें, ये एक मैगज़ीन आपको मिलती है और ज़रा डिफरेंट स्टाइल की है। ये नॉर्मल हर्ट के भी पेंसिल्स वगैरह से शेप सिमिलर टू दैट, लेकिन वैसे डिफरेंस है। इसकी तरफ चलें तो इसमें आपको जो रेल है वो 11 mm की देखने को मिलती है, तो रेल में आपके नंबर टीरेक्स ले जाती है, ठीक है। सप्रेसर की अगर बात करें हम, तो सप्रेसर इसका रिमूवेबल है, ये इसका एक एड ऑन पॉइंट है, शायद अच्छा कह सकते हैं इसे, क्योंकि एक ज़्यादा एक्स्ट्रा फीचर है, रिमूव कर सकते हैं नहीं भी कर सकते, तो ये चीज़ बेहतर है। खैर ये पर्सनल चॉइस होती है, बाद लोगों को वो पसंद होता है, बाद को ये पसंद होता है, लेकिन रेल का फॉर श्योर 22 mm की आपको रेल देखने को मिलती है, तो यहाँ नंबर वो ले जाती है। दोनों में सिंगल पैलेट ट्रे आपको देखने को मिलती है। फायर करें तो इसमें थोड़ा सा लोडिंग के लिए हमें ज़्यादा एनर्जी रिक्वायर्ड थी रिलेटिव टू टीरेक्स, ठीक है। इसमें एयर नहीं है, ये ज़ीरो आती है कंपनी की तरफ से, तो इसलिए फायर नहीं हुआ इससे। लोडिंग आपको बताया कि इसमें थोड़ी सी पावर ज़्यादा रिक्वायर्ड है, ठीक है। ट्रिगर की बात करें तो इसका मॉडर्न ट्रिगर है, लेटेस्ट ट्रिगर है। इसका यहाँ पे आपको मेटल का देखने को मिलता है, और ऊपर ये कवरिंग देखने को मिलती है। इसका टीरेक्स जो है वही पुराना जो हमारे पास चलता आ रहा है वही है, ठीक है। इसका मेटल का ट्रिगर है, इसका भी ये चीज़ मेटल की, और ये आगे प्लास्टिक है, ठीक है। बट मेटल का ही ट्रिगर काउंट होगा। ट्रिगर में आपको TR 900 नंबर ले रही है। चीक रेस्ट की बात करें तो इसका चीक रेस्ट थोड़ा सा एक अलग से इसमें पीस अटैच्ड है, इसमें कोई एक कॉन्टीन्यूटी में है, लेकिन दोनों के अच्छा है, ठीक है। मेजर डिफरेंस नहीं है। रबर बेड पैड दोनों में आपको देखने को मिलता है, ठीक है। दोनों का एक ही जितना इसमें हार्डनेस है, सॉफ्टनेस कह लें, हार्डनेस कह लें, मतलब ऐसा नहीं है कि इसका ज़्यादा सॉफ्ट है और इसका कम है, दोनों का सिमिलर ही है। ट्रिगर लॉक की बात करें तो आपको यहाँ देखने को मिलता है, इसका भी यहाँ देखने को मिलता है, ठीक है। FPS की सॉरी हम कंपेरिजन में चलेंगे ऐसे। इसका अगर बात करें सिलेंडर की तो 130 cc का इसका सिलेंडर है, ठीक है। सिलेंडर डिफरेंस जो है इसका काफ़ी ज़्यादा है।
اس کا 230 ہے، اس 130 ہے۔ FPS کی بات کریں تو یہ 900 FPS آپ کو دیتی ہے، 90 میٹرز پہ ایکوریٹ ڈیڈ شاٹس آپ کو پرووائڈ کرتی ہے۔ ریگولیٹڈ ایئر گنز ہے دونوں انٹرنلی، ٹھیک ہے۔ اور یہ ڈفرینسز بھی آپ کو بتایا کہ اس کا 950 FPS ہے، اس کا 900 ہے۔ اس کی بیرل لینتھ جو ہے وہ تقریباً بیرل لینتھ بھی دونوں کی برابر ہی ہے، ٹھیک ہے۔ مطلب آپ کو پھر یہاں سے ایک دیسی طریقے سے بھی ہم میئر کروائیں نا، ٹھیک ہے، کہ آپ یہاں سے اسٹارٹ کریں، ٹھیک ہے، تو ہم دیکھتے ہیں کہ اس کی بیرل یہاں تک ہے، ٹھیک ہے۔ تو T-Rex تھوڑی سی بیرل میں زیادہ ہے، ٹھیک ہے، تو ہے رینج اس لیے تھوڑی سی وہ زیادہ دیتی ہے۔ مزید ان میں جو میگزینز ہیں اس میں آپ کو 2 دیکھنے کو ملتی ہیں، ٹھیک ہے۔ شارٹ کیپیسٹی جو ہے وہ اس میں 10 شارٹ میگزین ہے، 2 ہے، اس میں 1 ہے، 9 شارٹ ہے، ٹھیک ہے۔ آپ کو یہ انفارمیشن خیر پیچھے ساری جو دکھائی ہے وہ آپ یہاں سے بھی کنفرم کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ 5.5 mm میں آپ سوری 10 شارٹ ہی میگزین ہے اس کی بھی، ٹھیک ہے۔ دونوں کی 10 شارٹ میگزین ہے، 9 شارٹ نہیں ہے۔ 9 شارٹ آپ کو P.10 P10 P15 میں دیکھنے کو ملتی ہے۔ یہ تھا اس کا ریویو۔ اب بات کریں کون سی بہتر ہے کون سی نہیں ہے، تو شارٹس وائز بہت نمبر لے جاتی ہے یہ، ٹھیک ہے۔ اوپن سائٹس کی بہت لوگوں کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے کہ ہائی پاورفل PCB میں اوپن سائٹ اسٹل ہمیں چاہیے، تو آپ کو اور کوئی آپشن نہیں ملتا۔ Gen 2 ملتی ہے لیکن وہ پاور میں کم ہے، ٹھیک ہے۔ تو باقی ڈاکٹر لگانا ہو، ریل بائی پورٹ لگانا ہو تو اس میں ریل آپ کو دیکھنے کو مل جاتی ہے۔ کچھ پوائنٹس ہیں جن کی وجہ سے وہ نمبر لے کے جا رہی ہے، اور یہ ریٹ میں بھی زیادہ ہے۔ ان دونوں کا جو پرائس ڈفرینس ہے وہ تقریباً 10-12 ہزار روپے کا ان دونوں کا فرق ہے۔ یہ 10-12 ہزار روپے مہنگی ہے T-Rex رائفل، ٹھیک ہے۔ اینڈ مزید جو اس کے ریویو میں بات کریں ہم تو کیا کون سی لینی چاہیے کون سی نہیں لینی چاہیے، دیکھیں رینج کی بات کریں تو اس کی 90 میٹر ہے، اس کی آپ کو بتائیے 100 105 110 میکسیمم ہے، ٹھیک ہے۔ جو مین ڈفرینس آ رہا ہے وہ سلنڈر کا آ رہا ہے، سلنڈر سائز کا آ رہا ہے، کیونکہ یہ آپ کو دے گی اپروکسیمیٹلی 30 شارٹس یا 35 شارٹس دے گی، یہ آپ کو دے گی تقریباً 60-65 شارٹس آپ کو دے گی۔ تو شارٹس میں بہت ڈفرینس ہے۔ اب 30-35 شارٹس کم ہوتے ہیں بعض لوگوں کو، بعض لوگوں کو صحیح لگتے ہیں، تو شارٹس کی بنا پہ آپ فیصلہ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ویٹ میں تھوڑا سا یہ بہتر ہے، ویٹ بھاری ہے، لیکن وہ ایک مکس اینڈ میچ ہے، ٹھیک ہے۔ پرسنل چوائس ہے، پرسنل پریفرنس ہے، مطلب ایسا نہیں ہے کہ ہم کہہ دیں کہ آپ یہی لیں یہی لیں، ٹھیک ہے۔ ویٹ کی وجہ سے آپ ہو سکتا ہے ویٹ کانشیس بندہ ہے تو وہ صرف جائے گا شارٹس پہ کمپرومائز کر لے گا، لیکن اگر بندہ ویٹ اتنا بھی کوئی مسئلہ نہیں، کوئی بہت زیادہ ویٹ نہیں ہے، ٹھیک ہے، 3.25 kg نارمل ویٹ ہے، 3.5 kg سے اب جو ہے ویٹ جو ہے وہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ اچھا ویٹ نہیں ہے۔ تو خیر مزید آپ اپنا سینیریو بتا کے بھی چیک کر سکتے ہیں کہ ہمیں کون سی ایئر گن لینی چاہیے، ٹھیک ہے، کہ ساتھ بھائی یہ ہمارا بجٹ ہے، یہ ہماری ریکوائرمنٹس ہے، یہ ہماری فیلڈ، ہم نے اس چیز کا شکار کرنا ہے، دس اینڈ دیٹ، تو اس میں ہم مزید اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ جو کی ڈفرینسز تھا آپ کو بتا دیے۔ تو امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو میں اگر ہم نے کچھ غلط بتایا تو ضرور ہمیں آپ کریکٹ کریں، اگر کچھ نہیں بتایا تو وہی بتائیں کہ یہ چیز شیئر کرنی چاہیے تھی، اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ ہمیں مزید کیا چیز اس میں امپروو کرنی چاہیے وہ لازمی ہمیں بتائیں، اور ویڈیو اچھی لگی تو لائک کمنٹ شیئر بھی ضرور کریں، اپریشیٹ بھی کریں، ٹھیک ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں، اللہ حافظ۔ اینڈ لاسٹ میں ہم آپ کو اپنا نمبر بتا دیتے ہیں 0317 5257 577، ٹھیک ہے، یہ ہمارا نمبر ہے، ٹھیک ہے۔ اور باقی آپ بس ایک دفعہ نمبر دکھا دیں، ٹھیک ہے، پھر ہم ویڈیو کو اینڈ کر دیں۔ اللہ حافظ۔